हाय फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कफ के बारे में। हर कोई खांस रहा है, कफ इज़ एवरीवेयर। आपको खांसी आ रही है, आपके बच्चों को खांसी आ रही है, आपके एल्डर्स को खांसी आ रही है। इतनी खांसी आ क्यों रही है? ठंड तो चली गई है, फिर भी खांसी आ रही है। पहले कफ का साइन समझिए। दो तरह के कफ्स हैं, ड्राई कफ्स, वेट कफ्स। ड्राई कफ्स क्यों हो रहे हैं? थ्रोट इरिटेशन हो रही है। क्यों? वेदर जो है ड्राई हो रहा है, वाटर इनटेक इतना अच्छा नहीं है, हमारा कफ इरिटेट हो रहा है, ड्राई कफ ट्रिगर हो रहा है। दूसरा पल्यूटेंट्स, पल्यूशन हाई है, दिल्ली एनसीआर में तो बहुत ज़्यादा है, तो पल्यूशन की वजह से कफ ट्रिगर हो रहा है। तीसरा क्या है? हमारा एयर में पॉलेंस हैं। क्योंकि वेदर चेंज हो रहा है, सीजनल चेंजेस की वजह से बहुत सारे पॉलेंस, बहुत सारे डस्ट इरिटेंट्स जो है आपके थ्रोट को इरिटेट कर रहे हैं, उसकी वजह से कफ हो रहा है। चौथा, कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ है, सीजनल चेंजेस की वजह से वायरस भी काफ़ी एक्टिव हो जाते हैं, वायरल इन्फेक्शन की वजह से ड्राई कफ हुआ है। वेट कफ कब होता है? वेट कफ मतलब कि म्यूकस आएगा। जब आप कफ करेंगे तो आपकी चेस्ट में से म्यूकस बाहर निकलेगा। कब निकलेगा? अगर आपको ब्रोंकाइटिस है, साइनस इशू हो गया है, तो चेस्ट में म्यूकस फंस गया है जिसे बॉडी बाहर रिलीज करना चाह रही है। क्या क्या रेड फ्लैग हैं? कब कब आपको डेफिनेटली डॉक्टर को दिखाना है? 2 से 3 हफ्ते हो चुके हैं बड़ों को, बच्चों को, लेकिन कफ रिजॉल्व नहीं हो रहा है। कफ के साथ साथ फीवर आ रहा है, डेफिनेटली डॉक्टर को दिखाइए। कफ के साथ साथ ब्लड आ रहा है, डेफिनेटली डॉक्टर को दिखाइए। तो अब हम समझेंगे कि हम क्या मैनेजमेंट कर सकते हैं घर पे जिससे आपका कफ रिजॉल्व हो। सबसे पहले बच्चों का, अगर बच्चा 1 ईयर से अबव है तो आप उसको हनी दे सकते हैं, जिंजर का ग्रेट करके जिंजर का वाटर और हनी मिक्स करके दे सकते हैं। अगर जिंजर टॉलरेट नहीं कर पा रहा है बच्चा तो सिर्फ हनी दे सकते हैं, उससे उसका गट सूदन होगा। उसके डेयरी प्रोडक्ट्स को थोड़ा रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। डेयरी प्रोडक्ट्स भी थ्रोट इरिटेशन को प्रमोट करते हैं, उसको एक्टिवेट करता है। तीसरा, आप उसको हाई विटामिन सी, हाई एंटीऑक्सीडेंट फूड दीजिए, यानी कि पपाया दीजिए, ऑरेंज दीजिए, लेमन वाटर दीजिए। चौथा, उसका वाटर इनटेक बढ़ाइए। पांचवा, उसको वार्म सूप्स दीजिए। अगर बच्चा 1 ईयर से छोटा है देन ब्रेस्ट मिल्क इज़ द सोल्यूशन। सूप्स पिला सकते हैं आप, और उसको विटामिन सी रिच सूप्स पिला सकते हैं। तो अब बड़ों का, बड़े लोगों में क्या दिक्कत है? बड़े लोगों का कफ सबसे ज़्यादा इसलिए ट्रिगर होता है क्योंकि उनकी इम्यूनिटी बहुत कम हो गई है। 70% ऑफ द गट इम्यूनिटी जो है उनकी कॉम्प्रोमाइज़ है, उनकी गट हेल्दी नहीं है, उनका इम्यून सिस्टम जो है वीकन हो गया है। तो बड़े लोगों में क्या करना है? सबसे पहले वार्म सूप्स देने हैं। दूसरा, उनको होम कुक्ड सॉफ्ट वेजिटेबल्स बना के देनी है। तीसरा, उनका प्रोटीन इनटेक बढ़ाना है, क्योंकि अगर म्यूकस निकल रहा है तो म्यूकस मतलब प्रोटीन लॉस, तो आपको प्रोटीन इनटेक बढ़ाना है। जो मदर्स हैं, फीडिंग मदर्स हैं या फिर नॉर्मल मदर्स हैं, मदर्स का कफ क्यों ट्रिगर हो रहा है? स्ट्रेस की वजह से। स्ट्रेस ट्रिगर्स कफ। तो मदर्स की स्लीप डिप्रिवेशन एंड स्ट्रेस इज़ द मेन रीज़न फॉर देयर कफिंग। तीसरा, लो इम्यूनिटी, खाना कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है। तो क्या करना है? अच्छे से सोइए, अपना डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज करिए, अपनी मेंटल स्ट्रेंथ को इम्प्रूव करने की कोशिश करिए। ट्राई टू वेंट, टॉक टू योर फैमिली, गेट सपोर्ट। जितना ज़्यादा सपोर्ट सीख कर रही हैं, जितना सपोर्ट चाह रही हैं, उसको अरेंज करने की कोशिश करिए। उसके साथ साथ अच्छा खाना खाइए, अच्छा प्रोटीन खाइए, अच्छा अपना डाइटरी इनटेक रखिए, अच्छा वाटर पीजिए, हाई इम्यूनिटी फूड्स खाइए, हाई एंटीऑक्सीडेंट्स फूड खाइए। जितनी आपकी ओवरऑल हेल्थ इंप्रूव होगी उतना ज़्यादा आपकी बॉडी इरिटेंट से फाइट करने में हेल्पफुल होगी। अब कौन सी चीज़ें बहुत ज़्यादा सूदिंग होती हैं? जिंजर वाटर हेल्प करता है, 1 ईयर से अबव बच्चों को दे सकते हैं। तुलसी जिंजर टी विदाउट मिल्क आई प्रेफर। तुलसी जिंजर टी बहुत ज़्यादा इरिटेंट्स को हेल्प करती है रिजॉल्व करने में, इम्यूनिटी बिल्ड करने में। तीसरा, आप टर्मरिक मिल्क पी सकते हैं अगर आपको इश्यूज़ नहीं है मिल्क से। चौथा, आपको प्रोबायोटिक ड्रिंक्स लेनी है जिससे आपकी गट जो इम्यूनिटी है वो इम्प्रूव हो और आपका कफ रिजॉल्व हो। ये विंटर कफ नहीं है, ये इरिटेशन कफ है। सो टेक केयर ऑफ द इरिटेंट्स एंड रिजॉल्व द कफ। टिल देन, टेक केयर।